नमस्कार, स्वागत है आपका मौरी भारत न्यूज में और मैं हूं आपके साथ सूरज। चलिए, बल्दिसराय तहसील में संपूर्ण समाधान दिवस में जहां जिला के आला अधिकारी जनता की शिकायतों को सुनकर उसके निस्तारण के लिए आदेश निर्देश कर रहे थे, वहीं पर मौजूद अगली पंक्ति में कुर्सी पर बैठे डीपीआरओ आरके भारती खर्राटे भरते हुए नजर आ रहे हैं। अगर इनका जिला अधिकारियों के ठीक सामने यह हाल है तो अनुमान लगाया जा सकता है कि अपने काम के प्रति कितने सजग रहते होंगे।